Thank you. Good afternoon, everyone. आप एकदम सीट के अंदर घुस गए, कोई पता ही नहीं चल रहा कहाँ कौन छुपा हुआ है. एकदम आराम से, एकदम आराम फरमा रहे हैं. हाँ जी, 12:30 नहीं, मुझे 1:30 बजे बोला गया था, तो वो मेरी गलती नहीं है, वो आप किसी और से पूछिए, क्योंकि मुझे इसके बारे में कुछ, मुझे ये इतना पता था कि मुझे 1:30 बजे आना है यहाँ, और मैं आया था 2:45. तो अगर आप लेट हुए हैं, मतलब हम लेट हुए हैं, तो उसके लिए हम माफ़ी चाहते हैं आप लोगों से. खैर, इस फिल्म के बारे में मैं ये कहूँगा कि मैं अपने आप को बहुत ही लकी कंसिडर समझता हूँ, क्योंकि ये फिल्म मैं ट्रांसफॉर्मर 1 जब आई थी, मेरे बेटे की वजह से मैंने फिल्म देखना शुरू की थी, और दिस इज़ वन ऑफ हिज फेवरेट फिल्म्स ट्रांसफॉर्मर. ऑल द कैरेक्टर्स, स्पेशली ऑप्टिमस प्राइम, हिज बीन हिज फेवरेट कैरेक्टर. एंड जब मुझे ये मौका मिला कि मुझे कहा गया कि मेरी आवाज़ इसके लिए इस्तेमाल करना चाहते हैं, तो मैं सच कहता हूँ, मैं अपने दिल पे हाथ रख के कहता हूँ कि मुझसे ज़्यादा खुश और कोई नहीं हो सका, क्योंकि एक बाप होने के नाते वो हमेशा चाहता है कि वो अपने बेटे के लिए एक सुपर हीरो जैसा ही रहे. तो अपनी आवाज़ दे के मैं ऑप्टिमस प्राइम के साथ अपने आप को पा सकूँ उस रूप में, तो मेरे लिए बहुत खुशी की बात थी. दिस आई मस्ट टेल यू कि मेरे लिए कोई ये बिजनेस डील नहीं है, इट्स जस्ट अ गुडविल विच आई वॉन्टेड टू डू इट, एंड आई एम वेरी वेरी ग्लैड एंड वेरी हैप्पी. आई एम थैंकफुल टू माइकल बे, पैरामाउंट एंड वाईकॉम एंड विक्रम एंड आवर फ्रेंड नीरज हियर, हु हैज बीन वेरी काइंड टू गिव मी दिस अपॉर्चुनिटी, एंड थैंक यू वेरी मच अगेन फॉर ऑल ऑफ यू ऑल गाइज कमिंग हियर. And again, I apologize. पहले मैं हिंदी में कर चुका था, अब इंग्लिश में. I apologize for coming late, if that's the way you would like to see it. Thank you again for coming. Well, people, now that India's Optimus Prime has finally been unveiled, the floor is open to question answers and a great photo op there for you. Thank you. Photo option antar karwa basunda apan. Ha, ye antar karwa. Baraga basunda. Thank you very much. Optimus Prime is a very powerful character. Yes. So what, according to Akshay, denotes power? Well, I'm sure lots of my action films which I have done, and to be honest, you know, this is not something which it was a choice of, Wycom to select me or Paramount India to select me. It was a choice of Michael Bay, because apparently all my biography, all my films had gone there, and that's how I got selected with it. So I think that answer will be much better from Michael Bay's side than what it was. What was the right thing for me, for him to choose me to get into this? That's it. As the most powerful man in Bollywood, what do you have to say about that? Well, about powerful man, I have no idea. Maybe if the highest taxpayer is a powerful man, so I don't mind being called a powerful man, but that's all I know about it. I'm just kidding with you, darling. Don't be serious about that. Okay. Akshay, will this somewhere lead to your entry in Hollywood? Sorry, I can't hear you, darling. Will this somewhere lead to your entry in Hollywood? No, I'm very much happy being here. I love entertaining people in India. There's a huge population we have, and also abroad. So I'm very much happy. Yes, I'm producing a small little Hollywood film, Breakaway. That's it. I'm not going to be a part of it. I'm just producing it. That's it. I have one more question. Yeah, please go ahead, ma'am. We have seen Krish. We have Ravan coming up. So, do you somewhere plan to play a superhero? For me, at the moment, I've just planned one action film that is called Rowdy Rathod with Prabhu Deva, and that's going to be my comeback after 5 years into action, and I have ये कह सकता हूँ कि 5 साल मैंने त्याग ले लिया था एक्शन से, मैंने कुछ किया नहीं, बल्कि हाल ही में करीबन 2-3 दिन पहले ही मैंने खतरों के खिलाड़ी के लिए एक स्टंट, आई डोंट नो हाउ मेनी पीपल फ्रॉम हियर वाज देयर, काफ़ी अच्छा था, थैंक यू वेरी मच. इट वाज अ वेरी, मतलब 10 बार मुझे भी सोचना पड़ा था वो स्टंट करने के लिए, बिकॉज इट्स नॉट ए, बिलीव मी ऑनेस्टली, इट इज़ नॉट एन ईजी स्टंट टू डू. इट वॉज लॉट्स ऑफ practice, lots of rehearsal, because a lot of physique, but I'm talking about physics, I'm not talking about my physique,
but I'm talking about physics, which was very essential in it. And that is why I also keep on saying to my fans and people this, I would like you to specially mention it. Whatever you see, action, which I do, it is not to be followed. It is just to be seen and enjoyed, because there's a lot of safety taken, a lot of pain taken, and a lot of practice taken. So just don't do it, because you'll end up hurting yourself or killing yourself. अक्षय, तो इस साल हम आपको बैक टू बैक टेलीविजन पे भी एक्शन करते देखेंगे, थिएटर्स में भी एक्शन करते देखेंगे, क्योंकि संजय लीला भंसाली की फिल्म कर रहे हैं जी. वो इस साल तो नहीं आएगी, शायद अगले साल ही आएगी. तो टेल अस अबाउट योर, लाइक यू नो, यू सेड दैट इट विल बी आफ्टर अ गैप ऑफ 5 years. सो आपको कोई यू नो कोई ऑफर नहीं मिलता था एक्शन फिल्म्स का, क्या? नहीं डार्लिंग, मैं मुझे ऑफर तो एक्शन फिल्म की, मुझे भगवान की मेहर से कोई ऐसी कोई कमी नहीं रही जिंदगी में. बहुत जन चाहते थे कि मैं एक्शन करूं, लेकिन मैंने एक्शन नहीं किया था, क्योंकि माय सन वाज ग्रोइंग अप एंड आई डिडंट वांट टू. नाउ ही इज 9 years ओल्ड, ही कैन टेक केयर ऑफ हिमसेल्फ. सो आई जस्ट वांट टू स्टार्ट डूइंग एक्शन, एंड मे बी आई जस्ट वांट टू कम बैक, एंड दिस इज गोइंग टू बी माय, एंड गेटिंग ट्रांसफॉर्मर एंड यू नो डूइंग सच अ ह्यूज एक्शन फिल्म के अंदर सिर्फ अपनी आवाज ही देना, मेरे लगता है इट्स अ ग्रेट वे ऑफ रिटर्निंग टू एक्शन. अच्छा, सेम क्वेश्चन, लाइक पहले किड्स के लिए जंबो किया था जो आपने, एक एनिमेशन मूवी था, नाउ ये, तो आपको लगता है कि अर्नब के लिए आप बहुत कुछ कर रहे हो, और नेक्स्ट क्या करने? पहले तो अर्नब नहीं है, वो आरव है. या सॉरी, आरव. ओके, हाँ, क्या हो गया? मतलब उनके लिए जो वो डिमांड किया था कि आपने उनका एक तोहफा के लिए दिया. जनाब, ऐसा होता कि अपने बच्चों के लिए, आप शादीशुदा हैं? नहीं नहीं सर, अभी. कि आप अकेले? अकेले सर. ठीक है, शादी करिए, बच्चे पैदा करिए, उसके बाद आपको पता चलेगा कि बच्चों की कितनी डिमांड होती है, आप बाप होने के बाद कितना कुछ देना चाहेंगे उसे. बहुत कुछ. अक्षय, नहीं ऐसे मैं आपको बताऊं कि ये कोई डिमांड नहीं आती है, कोई डिमांड नहीं भेजते कि अभी ये करना ही पड़ेगा. इट इज जस्ट यू नो, व्हेन यू सी देम वाचिंग ट्रांसफॉर्मर, व्हेन यू सी देम वाचिंग इट एंड दे गेट सो एक्साइटेड, अंदर ही, हमारे अंदर ही फीलिंग आती है कि यार मैं कुछ कर सकूं. ये ऐसा कुछ नहीं, मैं अभी भी कहता हूं, मुझे ऐसा कुछ नहीं कहा था कि आप यू नो यू शुड डू समथिंग लाइक दिस और एनीथिंग. देयर इज नो डिमांड. दैट्स, हां जी बता दिया. अक्षय योर लिफ्ट दिस साइड, आई कैन सी यू. जब आप मास्टर शेफ कर रहे थे तो आपने बोला था कि अगर आप एक्टर ना होते तो एक शेफ होते. अभी कुछ दिनों पहले आपने बोला कि अगर आप एक्टर ना होते तो स्टंटमैन होते. वैसे मैं जब एक्टर नहीं था, दोनों ही था मैं. तो ट्रांसफॉर्मर के बाद एग्जैक्टली क्या होना पसंद करेंगे आप? जी देखिए, इसमें डबिंग कर रहा हूँ मैं, खुद ट्रांसफॉर्मर करके भाग नहीं रहा हूँ कहीं किसी को, मैं खुद डबिंग कर रहा हूँ जनाब, समझिए. इट्स अबाउट टेक्नोलॉजी, नॉट की, डोंट टेक इट सो सीरियसली डार्लिंग.